Good morning students, today we will study subject maths chapter 12 topic smart charts. In first part of video I explain you up to question number 6. Now we start with question number 7. Our question number 7 is, see here, detail of favorite color of 32 students is given here. Make a pie chart. Here color 8 red, 4 blue, 16 green, 2 yellow, 1 black and 1 white. That is given in your question. Okay. And in this part, see full circle also given. And here green color right here, because here is a green color is half part of circle, because here total students is 32 students, and out of 32, 16 students like green color. It means 16 is the half of 32. That's why here is a green color is given. Okay, here is red. Red 8. So here you see 8 upon 32. Total number of student is 32. So 8 upon 32, 8 ones and 8 fours is equal to 1 by 4. 4 blue. 32 upon 4, 4 ones and 8 is equal to 1 upon 8. 16 already given. 2 yellow. 32, 2 upon 32, 1 and 16 is equal to 1 upon 16. 1 black, 32 may say 1 black, 1 upon 32, 1 white, 1 upon 32. Okay, this circle is given. Here is a green color already written. Here you see red 1 by 4. 1 by 4 it means quarter. Quarter of circle, and it is on 90 degrees. So we write here red and 8. And then 4 blue, it is 1 upon 8 part. So 4 blue, white, and here is black. Both fractions are same. So we write in same angle. And yellow is 2. It means 2 upon 1 upon 16, and it is 2. So we draw little big angle, then 1 upon 32 and 1 upon 32. It means white or black se hum yellow ka angle thoda bada rakh denge. So we write there yellow and it is 2. In such way we do draw this pie chart. Okay, now on question number 8. The temperature of 4 cities of shown in following bar graph. Answer the question based on it. Here one bar graph is given. See your bar graph. Okay, isme ek bar graph diya gaya hai. And here is the temperature on 1st June and 1st December. Dono ka de diya gaya hai. On C, 1st June, Delhi, Shimla, Bangalore and Jaisalmer. There is the four name of four cities. Here is temperature on 1st June, Delhi 33 centigrade, Shimla 22, Bangalore 28 and Jaisalmer 38. On 1st December, Delhi 23, Shimla 10, Bangalore 24 and Jaisalmer 25 degree. Okay, first we observe this bar graph, then we give the answer. Which city is the coldest on 1st June? Coldest मतलब जिसका temperature सबसे कम है 1st June पे, that is a, you see that is a Shimla only 22, we write Shimla is the coldest on 1st June. Which city is the hottest on 1st December? Hottest मतलब सबसे ज्यादा temperature है, वो है, you see that is a also Jaisalmer 25 degree. तो we write here Jaisalmer is the hottest on 1st December. Which city has the biggest difference in temperature during 2 days, 1st June and 1st December? 1st June or 1st December में सबसे ज़्यादा temperature में जो difference है वो हम check कर लेते हैं. First we check Delhi 33 and here 23. It means 10 degree का difference है. 22 and 10, 12 degree. 28 and 24, it means only 4 degree difference, and here 38 and 25, so here is a 13 degree difference.
सो कौन सी का सबसे ज्यादा डिफरेंस हुआ, दैट इज अ जैसलमेर. सो वी राइट आंसर अवर, जैसलमेर इज द बिगेस्ट डिफरेंस इन टेम्परेचर ड्यूरिंग टू डेज, 1st June एंड 1st December. फोर्थ वन, विच सिटी हैज द लोएस्ट डिफरेंस इन टेम्परेचर ड्यूरिंग टू डेज, 1st June एंड 1st December. अभी अभी हमने चेक किया, दैट इज द बेंगलुरु, ओनली 4 28 एंड ईयर 24. तो कितने का डिफरेंस है, ओनली 4 degree का. सो विच सिटी, दैट इज द बेंगलुरु. सो बेंगलुरु हैज द लोएस्ट डिफरेंस इन टेम्परेचर ड्यूरिंग टू डेज, 1st June एंड 1st December. विच सिटी हैज द डिफरेंस ऑफ 10 degree centigrade टेम्परेचर ड्यूरिंग टू डेज, 1st June एंड 1st December. 10 degree का डिस्टेंस है, दैट इज अ दिल्ली, सी दिल्ली 33 एंड दिल्ली ईयर इज 23. तो कितने का डिफरेंट हो गया, डिफरेंस हुआ, दैट इज द 10. तो दिल्ली हैज द डिफरेंस ऑफ 10 degree टेम्परेचर ड्यूरिंग टू डेज, 1st June एंड 1st December. ओके, क्वेश्चन नंबर 9. डिटेल ऑफ फेवरेट आइटम ऑफ मेंबर्स ऑफ फैमिली आर गिवन बिलो, मेक अ बार ग्राफ ऑन 8 basis. इसमें हमें फर्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 में बार ग्राफ ऑलरेडी गिवन दिया हुआ था और हमने उसके बेस पे क्वेश्चंस के आंसर दिए. बट इन क्वेश्चन नंबर 9 वी विल डू द बार ग्राफ, हम बार ग्राफ को ड्रॉ भी करेंगे, बार ग्राफ करेंगे. यह देखो, फादर को कौन सी चीजें लाइक है, टी एंड फ्रूट. मदर, टी चॉकलेट एंड फ्रूट. ग्रैंड फादर, टी चॉकलेट फ्रूट. ग्रैंड मदर, टी चॉकलेट. सिस्टर, कॉफी एंड फ्रूट. ब्रदर, कॉफी चॉकलेट एंड फ्रूट. इस बार ग्राफ, इन दिस साइड फेवरेट आइटम टी कॉफी चॉकलेट एंड फ्रूट इज मेंशन हियर. And here name of family members, father, mother, grandfather, grandmother, sister and brother, that name, family members names are given here. First already drawn here. पहले से draw किया हुआ दिया हुआ है, that is the father, tea and father को क्या अच्छा लगता है, tea and fruit. So where is the tea written, here the tea है. तो यहाँ पे हम एक dot लगा देंगे और फिर ऐसे एक box draw कर लेंगे. Then second, father like fruit. और father को और क्या अच्छा लगता है, fruit. तो देखो उसका marking यहाँ तक है, fruit है वहीं पे. Okay, अब mother को, which one mother like tea, chocolate and fruit. अब हमें mother पे क्या रख दूंगी, एक scale रखूंगी, mother जहाँ पे है तो उसके पहले पहले which one उसे अच्छा लगता है, तो हम ऐसे draw कर लेंगे. ठीक है, फिर उसके बाद उसे मदर को और चीज कौन सी पसंद है, दैट इज अ चॉकलेट. मैं चॉकलेट, वेयर इज द चॉकलेट, इधर एक डॉट लगा दूंगी. देन आई ड्रॉ ऐसे करके, ऐसे हम ड्रॉ कर देंगे चॉकलेट. देन फ्रूट, मदर को फिर और फ्रूट भी अच्छे लगते हैं, तो हमें फ्रूट तक इधर से इधर तक डॉट लगाऊंगी एंड देन आई ड्रॉ योर फ्रूट. ठीक है, एक कॉलम फ्रूट का भी बन गया, इंडिकेट हो गया. देन ग्रैंडफादर, तो ग्रैंडफादर को क्या अच्छा लगता है, टी चॉकलेट एंड फ्रूट. तो मैं ग्रैंडफादर पे भी फर्स्ट वन इज टी, मैं इधर टी ड्रॉ करूंगी, ट्री की जगह पे डॉट लगा के. और देन क्या अच्छा लगता है, चॉकलेट, तो हियर इज चॉकलेट. तो चॉकलेट को हम ऐसे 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 ड्रॉ कर देंगे. और क्या अच्छा लगता है, दैट इज अ फ्रूट, तो फ्रूट की जगह पे डॉट लगा देंगे. ओके, और ऐसे हम ड्रॉ कर लेंगे. ओके, देन ग्रैंड मदर, ग्रैंड मदर को क्या क्या अच्छा लगता है, दैट इज अ टी एंड चॉकलेट. तो ग्रैंड मदर है तो उधर में स्केल रख के इन सच वे आई ड्रॉ एंड देन इधर से इसका एक बॉक्स ड्रॉ कर लूंगी, दैट इज अ टी एंड ग्रैंड मदर को टी एंड चॉकलेट. सिस्टर, कॉफी एंड फ्रूट, तो कॉफी का है सिस्टर, इधर है कॉफी के जगह पे डॉट और फिर ऐसे वन बॉक्स. ओके, बन गया. देन ब्रदर लाइक कॉफी चॉकलेट एंड ट्री, टी सॉरी कॉफी चॉकलेट एंड फ्रूट. तो मैं कॉफी कहाँ पे है, इधर है, तो इधर डॉट लगा दूंगी
एंड देन जो फिर क्या अच्छा लगता है उसे ब्रदर को, दैट इज अ चॉकलेट, तो चॉकलेट के साइड में सिंपल सी सीधा सीधा ड्रो, इन सच वे वी ड्रो अवर बार ग्राफ. ओके नाउ क्वेश्चन नंबर 10. प्रिया हैज मेड हर फैमिली ट्री. आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन बेस्ड ऑन इट. त्रिवेदी फैमिली, ग्रांड फादर 65 ईयर, ग्रांड मदर 60 ईयर. ओके हियर मदर 32 ईयर, फादर 38 ईयर, आंटी 35 ईयर, अंकल 40 ईयर, प्रिया 10 ईयर, मनन 7 ईयर, निशा 12 ईयर एंड संजय 9 ईयर. ओके हियर यू सी प्रियास मदर एंड फादर, प्रियास ग्रैंडफादर एंड ग्रैंडमदर, प्रियास आंटी, अंकल एंड कजिन्स निशा एंड संजय. ओके फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज द एज ऑफ प्रियास फादर व्हेन शी वाज बोर्न. नाउ यू सी द व्हाट इज द एज ऑफ प्रियास फादर, 38 ईयर. नाउ प्रिया एज इज 10 ईयर, तो व्हेन शी वाज बोर्न तब वो कितना होगा, कम होगा ना फादर की एज, सो 38 माइनस 10 इज इक्वल टू 28. सो प्रियास फादर वाज 28 ईयर ओल्ड व्हेन शी वाज बोर्न. Okay, then how old is Priya's cousin, sister than her? See, Priya's cousin sister, who is the Priya's cousin sister? She is the Nisha, 12 year, and Priya's age is 2 year. तो वो कितने year बड़ी है? That is a 12 minus 10 is equal to 2 year. Okay, so Priya's cousin 2 year old than her. It means 12 minus 10 is equal to 2 ईयर. ऐसे हम दिखा देंगे साइड में. ओके व्हाट वाज द एज ऑफ मनन्स ग्रैंड मदर व्हेन ही वाज बोर्न. सो मनन ग्रैंड मदर वाज 53 ईयर ओल्ड. ओके सी द एज ऑफ ग्रैंड मदर इज 60 ईयर एंड एज ऑफ मनन इज इक्वल टू, व्हाट इज द एज ऑफ मनन, see here Manan is, see your graph, that is the Manan is 7 year old, see your chart, so 60 minus 7 is equal to 53 year. So answer, Manan's grandmother was 53 year old when he was born. What was the age of Sanjay's auntie when he was born? Sanjay's auntie was 23 year old when he was born. See, Sanjay की आंटी कौन हुई, प्रियास मदर इज संजय's आंटी. See, your प्रियास मदर that is संजय और उसकी आंटी कौन हुई, प्रिया की मम्मी. So 32 minus 9, तो what is the, that is the 23. So our answer is 23 year old. See here your questions and here is answer. Sanjay auntie was 23 old when he was born. What is the age difference between the eldest one, कौन है grandfather, and the youngest one, numbers of family, सबसे कम उम्र का कौन है. You see your chart, that is the Manan. Manan है वो सबसे कम उम्र का है, that is the youngest one. So 65 minus 7 is equal to 58. The age difference between eldest and youngest is 58 year. Okay, now see question number 11. Deepak showed a seed of moong dal in ground. Daily growth of germinated plant is shown in the following table. Here the day and height of plant in centimeter is given. Here we will do the bar graph. So students, this bar graph we will do on graph paper. So please students, buy 4 or 5 graph paper from market for this chapter. In this chapter we will do 3 and 1 for your practice. It means total 4 graph we will do. So please students, buy 4 graph paper from market. This question we will do in graph paper. Okay.
see this is our graph paper. Okay, here is a, see this is a horizontal line, it called x-axis, that we write here x and here I write x-axis. Okay, and here is y, that is a vertical line, it called y-axis. So we write here y-axis. Okay, after this, and when two line, it means y-axis and x-axis intersect at point, that call origin, and there we write there is a zero. Okay, then we write here on y-axis, we write here 1. देख ला मेरी तरह ही लिखना, फुल लाइन जहाँ कंप्लीट हो वहीं पे 1 लिखना है, बीच में कहीं पे भी नहीं. ईयर 2, ईयर 3, ईयर 4, 5, 6, 7, 8, 9, हियर इज 10, 11 एंड देयर इज अ 12. यहाँ तक हम नंबर लिख जाएंगे. ओके, एंड देयर इज अ हाइट, हाइट ऑफ प्लांट इन सेंटीमीटर, सो वी राइट हियर हाइट, हाइट ऑफ प्लांट. ठीक है, और हियर वी राइट डेज, हियर डेज स्टार्ट विथ फोर्थ डे, तो वी राइट हियर फर्स्ट, देख लेना कैसे लिखना है. 4 इधर लिखेंगे, देन स्कीप 1 लाइन, एक लाइन हम छोड़ देंगे, देन वी राइट हियर 8, देन स्कीप, देन राइट 12, देन 1 बॉक्स स्कीप, देन वी राइट हियर 16, देन 1 बॉक्स स्कीप, देन वी राइट हियर 20. ओके, अकॉर्डिंग योर क्वेश्चन, एंड दैट इज अ डेज, सो वी राइट हियर डेज. ओके, अब जब फोर्थ डे का प्लांट है, देन दैट टाइम द हाइट ऑफ प्लांट इज 1.2, सो यू मार्क 1.2, फर्स्ट इज 4 पे. सी योर क्वेश्चन, फर्स्ट आप क्वेश्चन देख लो, दैट इज अ 4 एंड 1.2. ओके, तो 4 है तब उसकी प्लांट की हाइट कितनी है, 1.2, तो हमें मार्क करना है सच वे 4. हियर इज 1 फुल एंड देन 2 बॉक्सेस, इट मीन्स 2 इधर डॉट लगा देंगे, देन वी मार्क एंड ड्रॉ 1 बॉक्स, वहां 2 लाइन पे 1.2 हो गया, 1 फुल और एक 2 लाइन लगा देंगे, दैट इज अ ग्राफ के लिए हो गया, दैट इज अ 2 लाइन. आफ्टर दिस 8 डेज 4.8, 8 डेज पे उसकी हाइट है 4.8. देखो 8, 4 फुल एंड 8, 4 फुल एंड 8 लेना है, तो ऊपर से कितनी लाइन आई बीच में, 5, 6, 7 एंड 8, मतलब 2 लाइन ऊपर से छूट जाएगी. ओके, दैट इज अ 4.8, देन 12 पे 9.4, 12, ओके 12 फुल, व्हाट इज द मेजरमेंट इज 12 पे 9.4, 9 फुल एंड 4, 1, 2, 3 एंड 4, मीन्स 5 से नीचे हो जाएगी 9.4, ये 5 की लाइन है, उससे हम एक कम कर देंगे, दैट इज अ 1.4, एक कम कर देना, मेरी पेंसिल की शार्प नहीं है इसलिए थोड़ा सा कम ही लिया है, पर वहाँ ओवर हो गया है. ओके, देन 16 पे 10.6, 16, 10 फुल एंड 6, मतलब 0.5 की लाइन से एक ऊपर प्लॉट कर दिया, ओके दैट इज 16 एंड देन 20, 11.1, सी योर 20 एंड 11.1, 20 का देख लो, दैट इज 11.1, 20, 11 फुल, सी 11, दैट इज 11 एंड 0.1, तो एक लाइन और आगे चल जाएगी, एंड 20 पे
ओके सी योर फुल ग्राफ, ऐसे बनेगा आपका ग्राफ। आफ्टर दिस यू शेड दिस बॉक्सेस, ऐसे आप शेड कर सकते हैं। शेडिंग कर देंगे, आप स्केल से भी इसे ड्रॉ कर सकते हैं। ओके अब मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं, ये जीरो और वन के बीच में हियर पांच एंड हियर पांच, इट मीन्स टोटल 10 लाइंस है। ओके हियर यू सी योर ऑब्जर्व योर स्केल आल्सो, स्केल में भी देख लो जीरो और वन के बीच में कितनी लाइन होती है, 10। सो दैट इज वन फुल एंड देन 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5, इट मीन्स 1.5 1.6 इन सच वे, इसे हमारी लाइन होती है। ओके आफ्टर दिस यू राइट द स्केल, स्केल क्या लिया था, क्या लिया, वन यूनिट, यूनिट इज इक्वल टू 1 सेंटीमीटर, ये हमने वन यूनिट, देखो एक बॉक्स छोड़ के ये वन लिखा है देन टू, ओके तो वन यूनिट हमारा 1 सेंटीमीटर है, दैट इज द हाइट ऑफ प्लांट। इन सच वे वी कंप्लीट अवर ग्राफ। सो ड्यूरिंग विच डे द डिफरेंस इज हाइएस्ट द मोस्ट, दैट इज 8 to 12, ड्यूरिंग विच डे द डिफरेंस इज, डिफरेंस इन हाइट इज लीस्ट, सबसे कम किसका है, दैट इज ड्यूरिंग विच डे द डिफरेंस इज हाइट इज द लीस्ट एंड दैट इज यू सी हियर इन दोनों का 12 और 16 का दैट इज 1.2 एंड 16 और 20 का दैट इज 0.5, सो अवर आंसर इज 16 to 20, अवर आंसर इज 16 to 20। वॉट वुड द हाइट ऑफ प्लांट ऑन 10th डे, 10th डे पे क्या होगा, तो 10th डे देखो किसके बीच में आता है, यू सी दैट इज 10th डे 8 और 12 के बीच में, ओके सो 4.8 और 9.4, इन दोनों का हम एवरेज लेंगे। एवरेज लेने के लिए व्हाट वी विल डू, फर्स्ट वी एड इट एंड देन डिवाइड बाय 2 बिकॉज हियर इज 2 नंबर, सो वी विल एड 4.8 प्लस 9.4, वी विल गेट 14.2, 14.2 को हम 2 से डिवाइड कर देंगे, देन 2 7s are 14, 0 0 देन 2 एंड 1s are 10, दैट इज 7.1, सो अवर आंसर इज 7.1 सेंटीमीटर। वॉट इज द हाइट ऑफ प्लांट ऑन 10th डे, 10th डे द हाइट ऑफ प्लांट इज 7.1 सेंटीमीटर, दैट इज अवर आंसर। लेट्स वी सॉल्व वन अदर ग्राफ, द स्टूडेंट्स ऑफ स्टैंडर्ड 5 to 8 इन वन क्लास हैव कलेक्टेड सम अमाउंट ऑफ रिलीफ फंड, डिटेल ऑफ फंड इज शोन इन फॉलोइंग टेबल, कंप्लीट द बार ग्राफ एंड आंसर द क्वेश्चन। हमको इसके कंप्लीट द बार ग्राफ करना है, ड्रॉ करना है और उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर भी देने हैं। स्टैंडर्ड 5th, 6th, 5th 3000 कलेक्शन, 6 6000, 7 2000 एंड 8 4000। ओके सो फर्स्ट वी ड्रॉ बार ग्राफ इन सच वे, आई विल शो यू हाउ वी विल ड्रॉ बार ग्राफ। हम बार ग्राफ को ड्रॉ करेंगे, सी दैट इज अवर बार ग्राफ। फर्स्ट वी ड्रॉ वन हॉरिजॉन्टल लाइन एंड वन वर्टिकल लाइन, वी राइट हियर स्टैंडर्ड, इधर हम क्या लिख देंगे स्टैंडर्ड एंड इट इज 5, 6, 7 एंड 8। हियर वी राइट द अमाउंट, वी स्टार्ट विद 1000, 2000, 3000, 4000, 6000 एंड 7000, देन वी राइट हियर स्केल, वन यूनिट इज इक्वल टू 1000 रुपीज, मतलब एक यूनिट है वो हमने एक बॉक्स है वो 1000 रुपीज का रखा है। ओके स्टैंडर्ड 5th में कलेक्शन इज 3000, ठीक है तो इधर 5th के सामने ड्रॉ करेंगे 3000 पे डॉट लगाएंगे, देन वन बॉक्स, एक एक बॉक्स छोड़ के हम स्टैंडर्ड लिखेंगे जैसे मैंने पहले वाले ग्राफ में समझाया था। नाउ 6th वन स्टैंडर्ड 6 कलेक्शन इज 6000, सो वी राइट हियर 6000, 7 स्टैंडर्ड 2000, तो 2000 पे और बॉक्स, 8 स्टैंडर्ड 4000 एंड दैट इज अ बॉक्स, देन वी शेड, ऐसे हमने शेड कर दिया।
ओके अब उसके अकॉर्डिंग हम उसके आंसर भी देंगे. ओके सो आवर आंसर इज फर्स्ट विच स्टैंडर्ड हैज कलेक्टेड द हाईएस्ट अमाउंट. सबसे ज्यादा कौन सा है दैट इज यू सी दैट इज अ सिक्स स्टैंडर्ड एंड उसका अमाउंट है दैट इज अ 6000 वो सबसे हाईएस्ट है. सो वी राइट हियर सिक्स स्टैंडर्ड हैज कलेक्टेड द हाईएस्ट अमाउंट. विच स्टैंडर्ड हैज कलेक्ट लीस्ट सबसे कम किसका है and that is a 7th standard and its amount is 2000. So we write here 7th standard collected the least amount. Okay. And then which one question is which standard has collect half of the amount of standard 6. 6 se aadha kisne kiya hai that is a 5th standard. And that amount is 3000. So fifth standard has collected the half of the amount of standard 6. Which standard has collected double amount of standard 7? 7 से double किसने किया है? That is a standard 8 जिसका है. जिसके 2 है तो उनका कितना है? 4000. So 8th standard has collected double the amount of standard 7. Okay. I will give you one another graph for your homework. Students, now take homework. This is the bar graph. It's your home in your homework. The sale of electric bulb of different day of a week is shown below. Draw the bar graph and answer the question. Here days Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Numbers of bulbs sold 6, 8, 4, 5, 7, 6 and 9. And here is question, how many bulbs were sold on Friday? On which day the maximum numbers of bulbs sold? On which day the minimum numbers of bulbs sold? Okay, now I finish this chapter. We will meet in next chapter with new video. Okay.